الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله أشرف الأنبياء وأفضل المرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الأكرمين الأفضلين أجمعين ومن تبعهم ووالاهم واستنى بسننهم إلى يوم الدين أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في كلامه المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا صدق الله العظيم وقال تعالى في شأن حبيبه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا وشفيعنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آل سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي الذي قرنت البركة بذاته ومحيا وتعطرت العوالم بطيب ذكره ورجيا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حضوري سيدي مرشدي ومولاي دامت بركاتهم القدسية علماء كرام حاضرین مکرم پردہ نشین ماں بہنوں اللہ تبارک و تعالیٰ کا فضل و کرم ہے کہ اس نے ہم کو سرور قوم و مکان صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک امت میں پیدا فرمایا ہم کو اللہ نے آج تک زندہ رکھا ہماری ہدایت کے لیے قرآن مجید کو نازل فرمایا اور آج اللہ تبارک و تعالیٰ نے ماہانہ تربیتی اجتماع میں ہم سب کو اپنے عقائد کی اصلاح کے لیے ایمان کی تجدید کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم سب کو یہاں پر جمع فرمایا اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کو دنیا میں بھیجا تاکہ یہ بندہ اپنی طرف سے سفر طے کر کے اللہ تک پہنچے اللہ تک پہنچنے کے لیے اللہ کا قرب حاصل کرنے کے لیے اللہ کی بارگاہ تک رسائی حاصل کرنے کے لیے اللہ نے دنیا میں بھیجا انسان کو اس کو معرفت کہتے ہیں معرفت کا معنی یہ ہے کہ اللہ کو پہچاننا جب پہچانت ہو جائے گی تو اللہ کی بارگاہ تک پہنچیں گے اسی کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کو پیدا کیا اور دنیا میں بھیجا تو دنیا میں انسان کا ایک سفر ہے دنیا میں انسان کا ایک سفر ہے یہ سفر طے کرنے کے بعد بندہ اللہ کی بارگاہ تک پہنچتا ہے ایک راستہ اس کو طے کرنا ہے شیخ الاسلام امام محمد انوار اللہ فاروقی رحمۃ اللہ علیہ بانی جامعہ نظامیہ فرماتے ہیں کیا کرتے ہیں طے راہ عدم آہستہ آہستہ کیا کرتے ہیں طے راہ عدم آہستہ آہستہ کھینچے جاتے ہیں اس جانب کو ہم آہستہ آہستہ تو آہستہ آہستہ یہ اس کو سلوک بھی کہتے ہیں سلوک کا معنی سفر طے کرنا تو اس کو سفر طے کرنا بولیے یا راستہ چلنا بولیے یا سلوک طے کرنا بولیے تو ایک راستہ ہے جو اللہ کی بارگاہ تک پہنچتا ہے بندے کو اللہ تبارک و تعالیٰ یہ راستہ طے کرنے کے لیے یہ سفر کرنے کے لیے دنیا میں بھیجا ہے اب ہمارا سفر ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم کو تین چیزیں عطا کیا ہے ہم یہ تین چیزیں نہیں ہیں یہ تین چیزیں الگ ہے اور ہماری ذات الگ ہے لیکن یہ تین چیزیں اللہ نے ہم کو عطا کیا ہے ایک جسم ہے ایک قلب ہے اور ایک روح ہے جسم جس کو ہم کہتے ہیں اس کو نفس بھی کہا جا سکتا ہے حالانکہ جسم الگ ہے نفس الگ ہے لیکن ہم تعبیراً اس کو نفس بھی کہہ سکتے ہیں تو اللہ نے ہم کو نفس عطا کیا قلب یعنی دل عطا کیا اور روح عطا کیا یہ تین چیزیں اللہ تبارک و تعالیٰ انسان کو دے کر کہتا ہے کہ اب ان کے ذریعے میرا سفر طے کرو اللہ کے پاس آؤ ففروا الى اللہ دوڑتے ہوئے اللہ کے پاس آؤ اللہ کی وسلکی سبل ربی کی ذلولا
अल्लाह फरमाता है वसलुकी सुबुल रब्बिक, अपने रब के रास्ते का सुलूक तय करो, अपने रब के रास्ते पर चलो। तो अल्लाह तबारक व तआला ने ये तीन चीज़ें हमको अता किया, एक हमारा नफ्स है, एक हमारा कल्ब है दिल है, एक हमारी रूह है। अब सफ़र तय करने के लिए इन तीनों चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है। एक तरफ रूह खड़ी हुई है और वो रूह अल्लाह की महबूब बंदी है, रूह अल्लाह का महबूब है, रूह अल्लाह की बारगाह से आई हुई है, रूह इस दुनिया की नहीं है, ये निचला आलम है, घटिया आलम है, ये ज़मीन का जो आलम है, आलम शहादत जिसको हम कहते हैं, ये निचले दर्जे का असफल साफिलीन ये आलम है, रूह इस आलम के नहीं है, रूह अल्लाह के खुर्ब से आई हुई है, अल्लाह की बारगाह से आई हुई है, रूह उस आलम की मखलूक है, इस आलम की मखलूक रूह नहीं है। तो रूह वहाँ से आई है, रूह के अंदर फरिश्तों के सिफात है, रूह के अंदर फरिश्तों के आदतें हैं, रूह फरिश्तों के साथ रहती बसती थी। जब अल्लाह ने उस रूह को दुनिया में भेजा तो यहाँ पर नफ्स पहले से मौजूद था। नफ्स इस ज़मीन का है, नफ्स इस आलम का है, चुनांचे नफ्स चूँकि इस ज़मीन का है तो ज़मीन का जो घटियापन है वो नफ्स के अंदर आया। रूह के अंदर घटियापन नहीं है, रूह एक आला चीज़ का नाम है, नफ्स एक घटिया चीज़ का नाम है क्योंकि वो इस ज़मीन की पैदावार है, इस मखलूक ये इस आलम के मखलूक है, तो नफ्स के अंदर ये खराबियाँ हैं। अब ये दोनों के दरमियान एक तरफ नफ्स रखा अल्लाह ने, एक तरफ रूह रखा, रूह जो है फरिश्तों के आदतें उसके अंदर है, नफ्स के अंदर शैतान की खसलतें और शैतान की आदतें हैं। फिर अल्लाह ने दरमियान में दिल रखा, दरमियान में अल्लाह तबारक व तआला ने क्या रखा, दिल रखा। तो ये शैतान क्या करता है, नफ्स के ज़रिए से रूह पर गलबा हासिल करना चाहता है। इंसान जब कोई गुनाह करता है या शैतान की बात मानता है तो शैतान बराहे रास्त इंसान को बहका नहीं सकता, शैतान इंसान को भटकाने के लिए, इंसान के दिल को बदलने के लिए या इंसान की रूह को नापाक करने के लिए शैतान पहले नफ्स को दोस्त बनाता है, नफ्स को अपने साथ करता है। अल्लाह ने क्या किया, इस नफ्स पर रूह को सवार किया, अल्लाह ने हमारे नफ्स के ऊपर हमारी रूह को सवार किया और सवार करके कहा कि इस नफ्स को अपनी सवारी बनाओ, इस नफ्स को अपनी सवारी बनाकर अपने रूह को नफ्स के ऊपर सवार करके सफ़र तय करो। अब शैतान का ये काम होता है इन सवारों को नफ्स पे से निकाल देना और नफ्स पर शैतान खुद सवार होना चाहता है। मिसाल ये है कि हमारी एक सवारी है जिस सवारी पर हम चलकर आए हैं, वो सवारी शैतान छीनना चाहता है और हमको सवारी पे से उतार के उसकी सवारी जो हमारी अपनी सवारी है शैतान उस पर सवार होकर उसको जहाँ चाहे लेकर जाना चाहता है। स्टेयरिंग जो हमारे हाथ में है, हमारी सवारी की जो स्टेयरिंग है वो शैतान अपने हाथ में लेकर हमारा सफ़र डाइवर्ट करना चाहता है और हमको दूसरे रास्ते की तरफ, गलत रास्ते की तरफ लेकर जाना चाहता है। हमारा काम ये है कि हम अपने सवारी की हिफाजत करें, हमारी सवारी हमारा नफ्स है। ये दादा सरकार का इरशाद है, दादा सरकार की किताब है असरार ला इलाहा इल्लल्लाह, उसके अंदर पहले सफ़े में पहली लाइन में आपने लिखा, अल्लाह ने रूह को दुनिया में भेजा और नफ्स को जिस्म को रूह का सवार बनाकर भेजा। नफ्स क्या है, सवारी है रूह की, रूह नफ्स के ऊपर सवार होकर अल्लाह की कुर्बत का रास्ता तय करती है। अब हमको हमारे सवारी की हिफाजत करना है, हमारे नफ्स के ऊपर अपने रूह को सवार करना है, शैतान को इस सवारी के ऊपर सवार करना देना नहीं है। कुरान मजीद के अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने मूसा अलैहिस्सलाम और खिज़र अलैहिस्सलाम का वाकिया बयान फरमाया, तफसील हमको मालूम है, वाकिया बताना मकसूद नहीं है ना वो हमारा मौजू है। मुख्तसर बात यह है कि मूसा अलैहिस्सलाम और खिज़र अलैहिस्सलाम एक नबी हैं एक वली हैं, दोनों सफ़र करने के लिए निकले, दोनों सफ़र करने के लिए निकले, पानी का सफ़र था, बात सफ़र की चल रही है, पानी का सफ़र था तो एक कश्ती उनको नज़र आई, अम्मा सफ़ीनतु फ़कानत लिमसाकीन, गरीब लोगों की एक कश्ती नज़र आ गई, बड़ी साफ और शफाफ कश्ती थी, कोई उसके अंदर धब्बा नहीं था, कोई ऐब उसके अंदर नहीं था, सही वो सालिम कश्ती थी, कोई उसके अंदर सुराख नहीं था, कोई उसके अंदर काबिले ऐब चीज़ नहीं थी, बल्कि बेहतरीन कश्ती थी। ये सवारी है ना कश्ती, अल्लाह ने हमको जो सवारी दिया वो हमारा नफ्स है, तो कश्ती की मिसाल हमारे नफ्स की मिसाल है। जब अल्लाह ने हमको नफ्स दिया तो उस वक्त वो कश्ती के अंदर ऐब नहीं था, जिस वक्त अल्लाह ने हमको नफ्स दिया उस वक्त नफ्स के अंदर घटियापन नहीं था, उस वक्त नफ्स के अंदर तकब्बुर रऊनत हसद किबरियाई ये चीज़ नहीं थी। जैसे जैसे वक्त गुजरता गया ये नफ्स की कश्ती के ऊपर शैतान सवार होकर हमारे नफ्स की कश्ती को ऐबदार बना रहा है।
तो अल्लाह ने क्या फरमाया, अम्मा सफीना, ये जो कश्ती तुमको नफ्स की अता किया हूँ ये क्या है, बड़ी सालिम थी, बड़ी सलामत वाली थी, कोई ऐब इसके अंदर नहीं था, कोई इसके अंदर गलत बात नहीं थी। ये जो रूह थी इसके अंदर रूह को सवारी करना था। रूह कौन है? मूसा अलैहिस्सलाम और खिज़र अलैहिस्सलाम, इनको हम रूह से ताबीर करते हैं। ये रूह है, इनको सवार होना था नफ्स की कश्ती के अंदर। अल्लाह ने क्या फरमाया, ठीक है सवार हो जाओ। जब ये सवार करने के लिए गए, रूह को पता चला, वकाना वराअहु मलिकुन याखुदु कुल्ला सफीनतिन गस्बा, वहाँ पर एक बादशाह है, वो बादशाह जिस भी सही वो सलामत कश्ती को देखता है तो अपना कब्जा जमा लेता है, उस कश्ती पर खुद सवार हो जाता है। तो खिज़र अलैहिस्सलाम ने क्या किया, फ़अरदतु अन अईबहा, उन्होंने उस कश्ती को ऐबदार बना दिया, उस कश्ती को तोड़ दिया, उस कश्ती के अंदर नक्श पैदा कर दिया, उस कश्ती के अंदर सुराख कर दिया, देखने वाले उसको गलत कर कह रहे हैं। मूसा अलैहिस्सलाम देखकर क्या फरमाया, ये आपने क्या किया, एक सही वो सलामत कश्ती जा रही थी आपने सुराख कर दिया, अच्छी चीज़ को बिगाड़ दिया, ये क्या है। लेकिन खिज़र अलैहिस्सलाम जो देख रहे थे वो मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह तबारक व तआला ने उस वक्त पर्दे में रखा था। खिज़र अलैहिस्सलाम की नज़र किस पर थी, अरे एक बादशाह यहाँ पर है, अगर वो कश्ती को सलामत देख लेगा तो अपना कब्जा बना लेगा, बादशाह के कब्जे से, बादशाह के गसब से अगर कश्ती को बचाना है तो पहले कश्ती को ऐबदार करना पड़ता है। वो बादशाह शैतान है। वो कौन बादशाह है? वो शैतान है जो नफ्स की कश्ती को देखता है, सलामती सलामत के साथ देखता है तो उस कश्ती पर अपना कब्जा जमा लेता है। रूह का काम ये था कि उसने पहले कश्ती को ऐबदार किया, ऐबदार इस वजह से किया ताकि शैतान का हमला नफ्स पर ना हो सके, शैतान का हमला नफ्स पर ना हो सके। इसीलिए बज़ाहिर नफ्स की तरबियत की गई है, नफ्स को सोहबत में रखा गया, नफ्स को तरबियत में डाला गया, नफ्स को आफतों में डाला गया, नफ्स को आजमाइशों में डाला गया, नफ्स को इम्तिहान में डाला गया, नफ्स को इम्तिहान की आग में तपाया गया, नफ्स के अंदर ऐब पैदा किया गया। क्यों? क्योंकि शैतान से इस नफ्स को बचाना था। बज़ाहिर शैतान को, शैतान से इस नफ्स को बचाना था तो बज़ाहिर नफ्स पर हमले किए गए, बज़ाहिर नफ्स की तरबियत की गई, बज़ाहिर नफ्स के ऊपर आफतें मुसीबतें ला दी गई। लेकिन ये ज़ाहिरी तौर पर नफ्स पर मुसीबतें डालना हकीकत में उस नफ्स की हिफाजत के लिए था। अगर कश्ती को सुराख नहीं किया जाता तो बादशाह गसब कर लेता। इसी तरह नफ्स पर अगर बार न डाला जाए, नफ्स पर आजमाइश न डाली जाए, नफ्स को आजमाइश के अंगार में तपाया न जाए, नफ्स के ऊपर बलाएं नाजिल न की जाए, नफ्स के ऊपर बीमारियां नाजिल न की जाए, नफ्स को आफतें मुसीबतें जब तक नहीं आएगी ये नफ्स शैतान से महफूज नहीं रह सकेगा। जब नफ्स के अंदर खराबी आएगी, ऐब आएगा तो शैतान से बचेगा। तो अल्लाह ने क्या किया, एक कश्ती सलामत है, शैतान देख रहा है कि नफ्स की कश्ती सलामत है, लिहाजा क्या करो इसके ऊपर तकलीफ़ें डालो। अल्लाह तकलीफ़ें डालकर आजमाता क्यों है बंदे को, अल्लाह की क्या ज़रूरत, अल्लाह को क्या ज़रूरत है बंदे को आजमाने की। वही इब्तला इब्राहिम रब्बुहु, अल्लाह ने इब्राहिम अलैहिस्सलाम को भी आजमाया, फिर फरमाया वलनब्लुवन्नकुम, मैं ज़रूर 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 तुमको आजमाऊँगा, खौफ डाल दूंगा तुम्हारे ऊपर। खौफ एक नफ्स है ना, हमारे नफ्स की कश्ती के ऊपर अल्लाह खौफ का सुराख कर रहा है, हमारे नफ्स की कश्ती के ऊपर अल्लाह तबारक व तआला दुश्मन के हमले का सुराख कर रहा है, हमारे नफ्स की कश्ती के ऊपर अल्लाह तबारक व तआला भूख का सुराख कर रहा है। ये हमारे नफ्स को क्यों तपाया जा रहा है, क्यों इसके ऊपर तकलीफ डाली जा रही है, ताकि ये नफ्स शैतान से बच सके। अगर ये नफ्स सलामत रहेगा तो शैतान का हमला इसके ऊपर होगा। तो बज़ाहिर नफ्स की तरबियत और बज़ाहिर उसके अंदर आफतें मुसीबतें पैदा करना और बज़ाहिर नफ्स पर बार डालना, ये हकीकत में उस नफ्स को आबाद करने के लिए था। ज़ाहिरी तखरीब बातिनी तामीर के लिए था, यानी तखरीब का माना वीरान करना, तामीर का माना आबाद करना। बज़ाहिर नफ्स को वीरान किया जा रहा है, बज़ाहिर नफ्स पर मशक्क़तें डाली जा रही है, मुजाहदा करो, रियाजत करो, ये करो, वो करो, जिक्र करो, फिक्र करो, ये चीज़ें हमारे नफ्स को पसंद नहीं, नमाज पढ़ना हमारे नफ्स को नहीं पसंद, रोज़ा रखना हमारे नफ्स को नहीं पसंद, फिर नफ्स पर ये बार क्यों डाला जा रहा है। दिखने में नफ्स के ऊपर बार है लेकिन नफ्स का ये बार उसको शैतान से बचाने के लिए है। जब तक कश्ती को सुराख नहीं करेंगे बादशाह से नहीं बच सकेंगे। आप अपने नफ्स के कश्ती को रियाजतों के ज़रिए सुराख करेंगे, मशक्क़तों से मेहनतों के ज़रिए सुराख करेंगे, मुसीबतों और बलाओं के ज़रिए नफ्स की कश्ती को सुराख करेंगे, जब नफ्स की कश्ती में ऐब पैदा होगा उस वक्त शैतान का हमला उसके ऊपर नहीं होगा। तो लिहाजा हमारी सवारी कश्ती है, नफ्स है, इस नफ्स को रियाजतों के जरिए, मुजाहदे के जरिए, सब्र के जरिए, बर्दाश्त के जरिए, तकलीफ के जरिए, आजमाइशों के जरिए, वबाओं के जरिए, बीमारियों के जरिए, जुल्म के जरिए, कोई जुल्म करता है आपके ऊपर तो आपका नफ्स गवारा नहीं करता, ये सारे चीज़ों के जरिए नफ्स की तरबियत इस वास्ते हो रही है कि इसको शैतान से बचाना है।
अम्मा सफीना तो फकानत ली मसाकिन, ये गरीब लोगों की कश्ती है। ये नफ्स क्या है? गरीब लोगों का नफ्स है, ज़्यादा ये दौलतमंद नहीं है, इनके पास ज़्यादा गिना नहीं है, ये गरीब लोगों का नफ्स है। अब इन गरीब लोगों के नफ्स को शैतान से बचाने के लिए क्या करना है? उसको ऐबदार बनाना है। जब वो ऐबदार बनेगा, रूह उसके अंदर सवार हो जाएगी। कश्ती को ऐबदार बनाकर मूसा अलैहिस्सलाम, खिज़र अलैहिस्सलाम उसमें सवार हो गए थे ना, बादशाह सवार नहीं हुआ। क्यों सवार नहीं हुआ? कश्ती रूह के सवारी के लिए थी, मूसा अलैहिस्सलाम के लिए थी कश्ती, खिज़र अलैहिस्सलाम के लिए थी भी, बादशाह के लिए नहीं थी। लिहाजा बादशाह का ये इरादा था कि मूसा को हटाकर, खिज़र को हटाकर मैं उसके अंदर सवार हो जाऊँ। उन्होंने ये देख लिया और कश्ती को ऐबदार बना दिया, तो अब बादशाह उसके अंदर सवार नहीं हो सका, बादशाह गसब नहीं कर सका, बादशाह ले नहीं सका, क्योंकि रूह को पता चल गया कि अगर मैं इस नफ्स को ऐबदार नहीं करूँगा तो ये शैतान हमला कर देगा। तो खुलासा फ़कत इतना है कि अल्लाह ने हमको एक सवारी दिया, वो नफ्स है। खसीदा बुर्दा शरीफ के अंदर भी नफ्स को सवारी से ताबीर दी गई है। मल्ली बिरद्द जिमाहिन मिन गवायतिहा कमा युरद्द जिमाहुल खैल बिल्लुजुमी, जिस तरह घोड़ा सवारी है, घोड़े को लगाम के ज़रिए उसको रोका जा सकता है, मेरा नफ्स भी एक सवारी की तरह है, उसको कौन लगाम लगा कर रोकथाम उसकी करे। तो सवारी हमारी है नफ्स, उसके ऊपर रूह को सवार करना है, मूसा को सवार करना है, खिजर को सवार करना है, बादशाह को सवार करना नहीं है। बादशाह से कश्ती को बचाना है, बचाने के लिए नफ्स पर बार डालना पड़ता है, उसको ऐबदार बनाना पड़ता है। तो ये नफ्स पर जो मशक्क़तें डालते हैं अल्लाह वाले, नफ्स की जो तरबियत करते हैं, नफ्स के ख़िलाफ़ जो काम होता है, बज़ाहिर उसके अंदर नफ्स की ख़राबी है, लेकिन हकीकत में नफ्स को आबाद करना है। तो ज़ाहिरी तखरीब है लेकिन हकीकत में तामीर है, नफ्स की तामीर हो रही है, नफ्स को बादशाह से, शैतान से बचाया जा रहा है। तो लिहाजा ये कश्ती अल्लाह ने हमको दी है, अब इसको हम क्या करते हैं? हम सवार होना था कश्ती में, हम उतर के शैतान को हमारी कश्ती में सवार कर दिया। अब कश्ती शैतान के हाथ में है, जहाँ शैतान चाहता है हमारा नफ्स वहाँ चलता फिरता है, शैतान जिस राह पर ले जाना चाहता है हमारा नफ्स उस राह पर जाता है। क्यों? हमने रूह को सवार करना था कश्ती के ऊपर, कश्ती के ऊपर से मूसा और खिजर को उतार दिया, बादशाह के हाथ में कश्ती को दे दिया। कश्ती को ऐबदार बनाएं, यानी अपने नफ्स पर रियाजतों का ऐब लगाएं, अपने नफ्स पर मुजाहदे का ऐब लगाएं, अपने नफ्स को जब इन चीज़ों के ज़रिए ऐबदार करेंगे तो बादशाह की नज़र इस कश्ती पर नहीं पड़ेगी। उसके बाद या मलूना फिल बहरी फ़ारत को अन्नाई बहा, ऐबदार जब उसको बना दिया, वो बादशाह क्या करता था? कुल्ला सफीनतिन गस्बा, हर जो कश्ती उसको सलामत नज़र आती वो कश्ती को ले लेता था। यहाँ पर एक छोटा सा इल्मी नुक्ता है, बताकर बात ख़त्म कर रहा हूँ, और आम जो लोग हैं शायद इसको उतना ज़्यादा नहीं समझ सकते, क्योंकि उलमा भी है तो उनके लिए है कि एक इल्मी नुक्ता है, वो बताकर बात ख़त्म कर रहा हूँ। या खुद कुल्ला सफीनतिन गस्बा, अल्लाह ने फरमाया वो बादशाह ये करता था, हर कश्ती को ले लेता था, कुल्ला सफीनतिन, हर कश्ती को सलामत वाली कश्ती को लेता था, ऐबदार कश्ती को लेता था। इसका तस्किरा कुरान में नहीं है, कुल्ला सफीनतिन, हर कश्ती को लेता था। लेकिन तफसीरों में उलमा ने लिखा कि हर कश्ती को नहीं लेता था बादशाह, कुल्ला सफीनतिन सालिहतिन गज़बा, हर सलामत वाली कश्ती को लेता था, ऐबदार कश्ती को छोड़ देता था। तो कुरान के अंदर लफ्ज़ कुल अल्लाह ने इस्तेमाल फरमाया, लेकिन उस कुल का इतलाक़ बाज़ पर किया, कुल का इतलाक़ कुल पर नहीं हुआ। कुल का इतलाक़ अगर कुल पर होता तो माना यह होता कि सलामती वाली कश्ती भी ले लेता, ऐबदार कश्ती भी ले लेता, टूटी फूटी कश्ती भी ले लेता, कुल का तो ये माना है ना। लेकिन यहाँ पर क्या बात बयान की जा रही है, वहाँ कुल का इतलाक़ बाज़ पर हो रहा है। तो ये कायदा समझ में आ गया कि अरबी ज़बान के अंदर लफ्ज़ कुल का इतलाक़ कभी कभी बाज़ पर भी होता है। जब यह कायदा समझ में आ गया तो हदीस में जो हुजूर फरमाते हैं कुल्लु बिदअतिन ज़लाला, हर बिदअत गुमराही है, तो वहाँ पर भी कुल का इतलाक़ बाज़ पर होता है कि हर बिदअत गुमराही नहीं है, बाज़ बिदअतें जो सही है वो गुमराही है। तो ये एक इल्मी नुक्ता था कि लफ्ज़ कुल बाज़ पर भी दलालत करता है, कुरान की आयत उस पर शाहिद है। जो कुछ कहा गया है उस पर हमको गौर करने की ज़रूरत है कि हमारी कश्ती को ऐबदार बनाकर बादशाह से हमको बचाना है और रूह को हमारी कश्ती में सवार करना है। अल्लाह ताला हम सबको कहने सुनने से ज़्यादा अमल की तौफीक अता फरमाए। वमा अलैना इल्लल बलाग। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।